मैं तो खिलाओ करी चुप कर जाओ दिन खेती कौन बैठी है खिलाओ करी सब ध्यान हुए स्ट्रिंग ना टूट जाए थोड़ा समझ आ गया और दिखेगा इस पर यार दिखने वाला स्ट्रिंग बजा के देखिए टूटी ना है बजाई टाइट करना पड़ेगा चलता ना कर दीजिए लाइट सही हुई क्या तो राइट है या तो मैं लिखा